अधिक खबरों के लिए सब्सक्राइब कीजिए न्यूज टाइम्स 24 को और बेल आइकन भी जरूर दबाएं ताकि आपको मिल सके वीडियोस और न्यूज अपडेट सबसे पहले। को रौंदने का कार्य करते हैं, उनकी पैरवी मुझे ताज्जुब होता है। यानी जब मैं देखता हूं कि जानते हुए 19 दिसंबर 2019 महोदय, हम लोगों ने पहले से ही इस बारे में स्पष्ट किया है कि लोकतांत्रिक तरीके से होने वाले किसी भी आंदोलन को हम समर्थन देंगे, उसको पूरी स्वतंत्रता देंगे, पूरी सुरक्षा देंगे। लेकिन लोकतंत्र की आड़ लेकर के अगर कोई कानून की धज्जियां उड़ाएगा, निर्दोष लोगों पे हमला करेगा, बहन बेटियों की इज्जत के साथ खिलवाड़ करेगा, या फिर वह व्यापारिक प्रतिष्ठानों में लूटपाट और आगजनी की घटना को अंजाम देगा, तो फिर वह जिस भाषा में समझेगा उस भाषा में उसको समझाएंगे भी। जो भारत के संविधान में विश्वास नहीं करते, जो सुरक्षा को तार तार करना चाहते हैं, जो संविधान की आड़ लेकर के और तिरंगे की आड़ लेकर के पूरी व्यवस्था को ध्वस्त करना चाहते हैं, जिनकी फंडिंग राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए खतरनाक संकेत कर रहा है, टेरर फंडिंग है। मुझे लगता है कि भारतीय जनता पार्टी भारत के प्रत्येक नागरिक का प्रतिनिधित्व करने वाली पार्टी है, और इसलिए इसके बारे में हमें लोग सीख न दें तो अच्छा होगा। अन्यथा जब परत दर परत खुलती जाएगी तो बहुत सारे चेहरे हमाम में नंगे हैं वाली स्थिति सामने आ जाएगी, और अच्छा होगा कि हमें वहां तक जाने की इजाजत भी न दी जाए और उसको वहीं तक रोका जाए। उन संवैधानिक मर्यादाओं का पालन किया जाए जो आवश्यक है। हम जान रहे हैं कहां पर किसकी क्या स्थिति है, इसके बारे में बहुत बताने की आवश्यकता नहीं है। हमने इस बात को सीखा है कि दल से बड़ा देश होता है। हम उस परंपरा को मानने वाले लोग हैं। कौन ऐसा भारतीय है जिसके मन में पीड़ा नहीं कि हजारों वर्षों से जो इस देश एक था, उस देश को दो टुकड़ों में बांट दिया गया 1947 में। कौन इस बात को, कौन ऐसा सच्चा भारतीय होगा जिसको विभाजन की त्रासदी की पीड़ा ना हो? लेकिन उस सब के बावजूद सत्ता स्वार्थ के लिए हम देश का विभाजन करवा दें, इससे निम्न स्तरीय हरकत दूसरी हो नहीं सकती। और 1947 में यही हुआ था इस देश के साथ। देखिए, सत्ताएं आएंगी जाएंगी, महत्वपूर्ण ये नहीं है, महत्वपूर्ण देश है। इस देश से बढ़कर कुछ नहीं हो सकता, हमारे लिए कुछ नहीं हो सकता है। हमें एक बार फिर से इस बारे में सोचने के लिए मजबूर करती है, और महोदय इसलिए भी मजबूर करती है, यह हर व्यक्ति जानता है कि इस पूरे आंदोलन की आड़ में जो लोग पीछे से हिंसा कर रहे थे, प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से इन लोगों ने कहीं ना कहीं राजनीतिक संरक्षण पाया है उस राजनीतिक दलों में, और फिर उसकी आड़ में उन्होंने हिंसा दी। हर एक उस पर, महोदय मुझे बोलने में कोई संकोच नहीं। 15 दिसंबर को जामिया मिलिया में हिंसा हुई। जैसे ही हिंसा की खबर आई, मैंने तत्काल अलीगढ़ के प्रशासन को अलर्ट किया। मैंने कहा, देखो जामिया में कोई हिंसा हुई है, आप लोग वहां पर एक बार देखिए यूएमयू में क्या हो रहा है। 15,000 छात्र सड़क पर उतर करके वे अलीगढ़ को जलाना चाहते थे। एक हिंसक कुछ लोगों की घुसपैठ उसके माध्यम से करके, फोर्स वहां पे थी, बाहर थी, फोर्स अंदर नहीं गई, और डीआईजी को चोट लगी, तमाम पुलिसकर्मी घायल हुए। अंदर से पहले पत्थर फेंके गए, फिर पेट्रोल बम फेंके गए, फिर अवैध असलों से हमला किया गया। उस सब के बावजूद पुलिस ने धैर्य का परिचय दिया, और पुलिस तब तक कैंपस में नहीं गई जब तक कुलपति ने लिखित रूप से कैंपस के अंदर फोर्स को नहीं बुलाया। लेकिन कहीं कोई हताहत नहीं हुआ, पुलिस को हल्का बल प्रयोग करना पड़ा था।
अलीगढ़ पूरी तरह सुरक्षित है और सुरक्षित आज आगे भी रहेगा। सरेआम किस प्रकार से प्रायोजित तरीके से ये सारे किए गए, किस प्रकार से किया जा रहा है, यानी मुझे आश्चर्य होता है। यानी मैं अब तक तो ये सोचता था कि अपराधी भी अपने पुत्र और पुत्री को अपराधी नहीं बनाना चाहता, लेकिन यहां बड़े बड़े राजनेता अपने पुत्रियों को भेजते हैं उन लोगों के बीच में जो भारत विरोधी नारे लगा रहे हैं। आप देख सकते हैं आचरण, कहां ले जाना चाहते हैं हम देश को, कहां देश को ले जाना चाहते हैं, कैसे पीढ़ी हम देना चाहते हैं देश को, कैसी वारदातें हम करवाना चाहते हैं। जो भारत के खिलाफ नारेबाजी कर रहे हो, आजादी के नारे लगाए जा रहे हैं, कैसी आजादी, यानी किस प्रकार की आजादी के नारे लगाए जा रहे थे। और भाइयों बहनों, हमें इन्हीं चीजों को देखना होगा। क्या जिन्ना के सपने को साकार करना है या बापू के सपने को साकार करना है, ये तय करना होगा। ये पीएफआई क्या हमारा देशी है क्या? ये सीमी जैसे संगठन का परिवर्तित नाम है पीएफआई, पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया। और इन उपद्रवियों के साथ किसी प्रकार की सहानुभूति का मतलब सीमी और पीएफआई के साथ सहानुभूति, ये कभी नहीं करना चाहिए। मत बनिए जोगेंद्रनाथ मंडल बनने का गलती मत करिए। यह देश है और यह देश रहेगा, लेकिन देश के साथ गद्दारी करने वाले लोगों के सामने गुमनाम मौत के सिवाय कुछ नहीं मिलने वाला, कुछ नहीं होने वाला है। महामहिम राज्यपाल महोदय ने इस बात को कहा कि सरकार राम राज्य की उस अवधारणा को लागू करना कर रही है। महोदय, सच ये देश साबित कर चुका है कि इस देश में राम राज्य ही चाहिए, समाजवाद नहीं चाहिए। क्योंकि जो अस्वाभाविक है, अप्राकृतिक है और अमानवीय है, वह चेहरा समाजवाद का देश के सामने आया है। लेकिन जो सार्वभौमिक है, सार्वदेशिक है और सार्वकालिक है, काल परिस्थितियों से परे शाश्वत है, वह राम राज्य है। और उस राम राज्य की अवधारणा को ही लागू करने के लिए सरकार कार्य कर रही है। मैं महामहिम राज्यपाल जी के प्रति आभार व्यक्त करता हूं कि उन्होंने 13 फरवरी को आकर के इस सदन में आकर के संवेद सदन को संबोधित किया है। सरकार की उपलब्धियों के साथ साथ भावी योजनाओं को सदन के सामने रखा है। प्रदेश के संवैधानिक प्रमुख के नाते उनका मार्गदर्शन प्रदेश के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है और जिससे मैं महामहिम राज्यपाल जी के प्रति आभार व्यक्त करता हूं। मैं धन्यवाद देता हूं अपने सभी माननीय सदस्यों को जिन्होंने इस चर्चा में भागीदार बने। 63 माननीय सदस्य, बहुत बड़ी संख्या है। 40 सदन पर सत्ता पक्ष के थे, 23 प्रतिपक्ष के थे और ये संख्या और भी बढ़नी चाहिए। हम लोग तो चाहेंगे कि अवसर मिलना चाहिए, अधिक से अधिक सदस्यों को मिलना चाहिए और इसमें कैसे हम इसमें एक समन्वय बना सकें कि अधिक से अधिक सदस्य भागीदार बन सकें, उनको बोलने का मौका मिल सके, ये हमारा प्रयास होना चाहिए। क्योंकि सदन में अगर हम चर्चा को नहीं बढ़ाएंगे तो फिर सदन और लोकतंत्र की मर्यादा आहत होगी। इसमें और भी सदस्यों को इसमें बुलाए जाने की प्रक्रिया को आगे बढ़ाना चाहिए। और मैंने कल इसीलिए कहा था कि कैसे हम लोग प्रयास करें कि बजट के मूल बजट पे चर्चा करने के साथ साथ विभागीय बजटों पर भी हमारी चर्चा का एक प्रक्रिया हमारी आगे बढ़नी चाहिए। इस प्रक्रिया को आगे बढ़ाने की आवश्यकता है और हमने इस बात को हमेशा कहा है कि सदन में अगर सार्थक चर्चा होती है, सरकार भरपूर सहयोग करेगी, चर्चा में भाग लेगी और अच्छा होगा आप लोग आएंगे, सभी लोग अपनी पूरी तैयारी के साथ सदन में आएंगे। और नहीं, हम तो चाहते हैं, सवाल यह कि आप लोग आए तब ना। दूसरा, मैं एक बात कहूंगा और सभी के लिए, उधर हो इधर हो कोई भी हो, देखिए संवैधानिक प्रमुख व्यक्ति संवैधानिक प्रमुख होता है, उसके पृष्ठभूमि मत जाइए। आज वो किस पद पर है,
हमें उस पद की गरिमा को ध्यान में रखना होगा और खास तौर पर इस बारे में देखना, राज्यपाल जी आए हैं, हमें देखना चाहिए, संसद हमारा मार्गदर्शक है। राष्ट्रपति जी का अभिभाषण होता है, सत्ता विपक्ष या कोई भी मान्य सदस्य बेल में नहीं आता, हो हल्ला नहीं करता, बीच में किसी प्रकार का व्यवधान नहीं डालता। राष्ट्रपति जी के अभिभाषण के आधे घंटे पहले प्रत्येक मान्य सदस्य, प्रत्येक नेता, दलीय नेता सेंट्रल हॉल में आ जाते हैं। राष्ट्रपति जी के जाने के बाद तब सभी लोग जाते हैं, या किसी राष्ट्राध्यक्ष के आने के पहले या आने के बाद भी इसी प्रक्रिया को हम पालन करना होगा। हमें अपने किसी एक ऐसे आचरण से ऐसा संदेश नहीं देना है जो हम लोगों की छवि को ही एक अनुशासनहीन, उच्छृंखल और उदंडता के रूप में प्रस्तुत करता हो, क्योंकि इन संवैधानिक संस्थाओं की मर्यादा हम सबसे जुड़ी हुई है और हम ही इसकी रक्षा नहीं कर पाएंगे। किसी और से इसकी उम्मीद कतई मत करिए, कतई मत करिए, और इसकी रक्षा का दायित्व तो हम सबका समान रूप से होना चाहिए। राज्यपाल जी आई हैं, आपके पास पूरा अवसर होता है कट मोशन देने का, आप दीजिए, चर्चा कराइए, अभिभाषण में बोलिए, लेकिन परंपरा विधायिका की परंपरा रही है, संसद में राष्ट्रपति जी का, विधानमंडल में राज्यपाल जी का अभिभाषण सर्वानुमति से पास होकर के जाना चाहिए। एक उन मर्यादाओं का हमारा कार्य इस बात को नहीं कि हम किसी बात से सहमत हों या नहीं हों, हम अपने भाषण में कहें, लेकिन जब राज्यपाल जी के प्रति हो, राष्ट्रपति जी के प्रति हो, संवैधानिक प्रमुख के प्रति हो, सम्मान, उन देश का सम्मान उनके साथ, प्रधानमंत्री का सम्मान देश के साथ जुड़ता है, देश का सम्मान प्रधानमंत्री के साथ जुड़ता है, राष्ट्रपति जी का सम्मान देश के साथ जुड़ता है, देश का सम्मान उनके साथ जुड़ता है। हम उससे अपने को अलग नहीं कर सकते हैं। व्यक्ति आएंगे जाएंगे, लेकिन हम इस आधार पर किसी व्यक्ति विशेष को कटघरे में खड़ा करें, अच्छी परंपरा नहीं। और मैं चाहूंगा कि जैसे संविधान दिवस पर पूरी शालीनता का परिचय सभी मान्य सदस्यों ने दिया, पक्ष विपक्ष सबने, एक अच्छा मैसेज गया था। देश की संसद के बाद देश की उम्मीदें उत्तर प्रदेश विधानसभा से होती है। हम एक मैसेज तो दे सके, यहां से बता तो सके कि वास्तव में हम करेंगे, हम बोले अपनी बात को मर्यादित तरीके से, तीखे से तीखे शब्दों का हम प्रयोग करें, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन हम इस चीज को ध्यान में रखें कि अगर हमारे किसी आचरण से संवैधानिक संस्था की मर्यादा आहत होती है तो उसमें कोई भी उससे बचता नहीं है। और इस विषय में आप सबका भी, मैं सबसे भी अपील करूंगा, राज्यपाल जी का अभिभाषण संवेद सदन में हुआ, हमें उनके अभिभाषण के प्रति आभार व्यक्त करते हुए सर्वानुमति से अपना प्रस्ताव यहां से भेजना चाहिए कि नहीं। हमने जो अपनी बात कहनी थी कह दी, लेकिन अभिभाषण सर्वानुमति से पास होकर के जाए और संवैधानिक संस्था और व्यवस्था के प्रति हमारी आस्था इसके माध्यम से झलकती हुई दिखाई देनी चाहिए। मैं आभारी हूं आप सभी का, जिन्होंने इस पूरे सदन की प्रक्रिया में भाग लेकर के इस पूरे सदन को, इस पूरे चर्चा को आगे बढ़ाया है। अधिक खबरों के लिए सब्सक्राइब कीजिए न्यूज टाइम्स 24 को और बेल आइकन भी जरूर दबाएं ताकि आपको मिल सके वीडियोस और न्यूज अपडेट सबसे पहले।